मर्सिडीज GLS मॉडल हमारे पास आई थी MJV वाशी नवी मुंबई डायरेक्टली पूना से। आप सबको पता है कि आप पहले तो सुजुकी हो गया, होंडा, हुंडई गाड़ी अगर न्यू निकालते हैं कस्टमर, हमारे पास आने के बाद ज़्यादातर उनके बोल में एक ही होता है, क्योंकि वो समझा तो नहीं सकते कि मुझे किस तरीके से मिड हाइस की क्वालिटी चाहिए, बेस कैसे चाहिए। सिर्फ कस्टमर एक चीज़, ये चीज़ ज़्यादातर बोलते हैं हमारे पास आके काउंटर पे कि जैसे मर्सिडीज़ में बजता है साउंड सुने हो आपने, जैसे BMW में साउंड आता है, वो क्वालिटी दे सकते हो क्या आप? क्योंकि उनको उतना अच्छा लगा वो चीज़ की क्वालिटी जो मर्सिडीज़ BMW में मिलती है, वो चीज़ वो कंपेयर करना चाहते हैं कि ऐसी दे सकते हो क्या आप, क्योंकि वो इतनी अच्छी क्वालिटी लगा। वैसे ही सेम मर्सिडीज़ की ऑलरेडी ओरिजिनल सब कुछ सेटअप इसमें इंस्टॉल है, जैसा ब्रांडेड का आता है, सेंटर स्पीकर, ट्विटर, 3-वे मिड बेस स्पीकर, बैकग्राउंड में बेस। लेकिन कस्टमर को वो क्वालिटी सुनने के बाद, इतने टाइम से सुनने के बाद लगा कि नेचुरल क्वालिटी नहीं मिल रही है जो मुझे चाहिए। MJV में जो उन्होंने साउंड सुना कि सिर्फ हमारे डेमो का, तो कस्टमर ने डिसीजन लिया कि क्या ये मेरे स्पीकर, क्या ये क्वालिटी मेरे गाड़ी में मिल सकता है। तो डिस्कशन में आपको आगे बताऊंगा कि हमारा क्या डिस्कशन हुआ और किस तरीके से हमने काम को कंप्लीट किया। अगर जो सोच मर्सिडीज़ का लेकर आते हैं, उस ब्रांड को क्वालिटी को भी हमने MJV में चेंज कैसे किया, किस तरीके से ओरिजिनल चीज़ों को रख कर भी और हमारे 3-वे स्पीकर इंस्टॉल करके भी इन्हेंस क्वालिटी को इन्हेंस और नेचुरल फील किस तरीके से लेकर आए। वेलकम टू MJV ऑडियो वाशी नवी मुंबई। जैसा कि आप कॉन्सेप्ट देख सकते हो, आज का हमारा है मर्सिडीज़ का, जो हमने 3-वे स्पीकर DSP के साथ में कैसे हमने 100% वो क्वालिटी लेकर आने की कोशिश किया। फर्स्ट चीज़ होती है, कस्टमर ने बोला कि मैंने प्लेयर इसमें रिप्लेस किया, एंड्रॉयड प्लेयर इंस्टॉल किया हूँ, क्या हम इसमें सराउंड इफेक्ट लेके आ सकते हैं, राइट लेफ्ट और पिलर स्पीकर का जो इंस्ट्रूमेंटल साउंड। और कस्टमर का एक मोटिव था, मुझे सेंटर स्पीकर की क्वालिटी जो ओरिजिनल आती है, जो कोई भी ब्रांडेड जितने भी इंस्टॉल कर रहे हैं, पायनियर में मिड हाई से इंस्टॉल करते हैं। पहले तो ये बताना चाहूँगा कि सेंटर स्पीकर की जो क्वालिटी होती है वो क्लियरली सिर्फ मिड की होती है, ना कि उसमें इंस्ट्रूमेंटल साउंड मिड बेस नहीं किया जाता है। क्लियर मिड का आवाज़ आता है। बैकग्राउंड राइट लेफ्ट जो पिलर स्पीकर है, इसमें आप इंस्ट्रूमेंटल दो, मिड दो, वो चल जाता है। लेकिन सेंटर स्पीकर मोटिव ये होता है कि सिर्फ गले की आवाज़, जो आप मूवी सुन रहे हो या सॉन्ग सुन रहे हो, ये राइट लेफ्ट नहीं होता है, ये सिर्फ सेंटर की आवाज़ आती है, सेंटर में सिर्फ गले की आवाज़ आती है। जैसा कि मैं वीडियोस में बोलता हूँ कि पूरी इंडिया में एक ऐसा MJV है जो हर चीज़ कस्टमाइज़ होकर बनती है कस्टमर के हिसाब से। तो जैसे कि सेंटर स्पीकर हमारा इंस्टॉल हो रहा है, जो हमारा न्यू लॉन्चिंग 3 इंच स्पीकर जो क्लियर मिड के लिए, एम्पलीफायर एंड क्रॉसओवर इसमें कस्टमाइज होकर लग रहा है। जो मिनी एम्पलीफायर, जो पूरे इंडिया में आपको ऐसा एम्पलीफायर देखने नहीं मिलेगा। 4 चैनल एम्पलीफायर, 4 स्पीकर, ट्विटर का एम्पलीफायर, मोनो एम्पलीफायर सब आपने देखे जो इसमें हो रहा है। लेकिन ये सेंटर के लिए एम्पलीफायर हमारा इंस्टॉल हो रहा है, जो इनपुट भी आपको मिल जाएगा सिग्नल, और स्पीकर के लिए भी आपको डायरेक्टली इनपुट क्रॉसओवर के साथ ही। कस्टमर बोल रहे थे मुझे थिएटर क्वालिटी ही सुनता हूँ, ये जो ओरिजिनल सेटअप है ये काफ़ी अच्छा फील होता है लोगों के हिसाब से। मैं सुनकर मुझे ये फील हो रहा है कि नहीं, ये नेचुरल जो मैं चाहता हूँ, जो थिएटर फील के लिए मैं चाहता हूँ, वो मुझे नहीं मिल रहा है। इस चीज़ के लिए मैं चेंजेस के लिए आया हूँ। नेचुरल फील आप लेकर आके दो, प्लेयर चाहे कोई भी हो। मैं जैसा बोलता हूँ, अगर DSP हमारा इंस्टॉल कर रहे हैं, सही तरीके से आपको सराउंड इफेक्ट, सिर्फ बोलने वाला सराउंड इफेक्ट नहीं, सही तरीके से राइट लेफ्ट सेंटर बैक सब ऊपर राइट लेफ्ट सब फील आपको मिलेगा DSP में। DSP हमारा इसी प्लेयर पे इंस्टॉल करके सेंटर स्पीकर का प्रोविज़न हमने किया, जो क्रॉसओवर के साथ जो हमारा हैंडमेड आता है। क्रॉसओवर का मोटिव यही है कि ओवर गेन करने पे अगर वॉल्यूम फुल करते हैं कस्टमर, तो क्रैकिंग साउंड नहीं होना चाहिए, क्योंकि डोर में 6 इंचेस है, सेंटर में 3 इंचेस है, तो मैच नहीं होता है। उस चीज़ को मैच करने के लिए क्रॉसओवर हम इंस्टॉल करते हैं, जो क्लियर सिर्फ गले का आवाज़, सिर्फ मिड का आवाज़ लेकर आकर देता है। थोड़ा भी वॉल्यूम कर रहे हैं ना, पूरा गले का चिर कर रहा है एकदम। मर्सिडीज का है ये, मर्सिडीज कंपनी ने किया है। हाँ, कंपनी का है ऐसा, बहुत शार्प हो रहा है। कस्टमर भी वही बोल रही है, ट्विटर निकालना है तो निकाल दो, थोड़ा हल्का दे देंगे तो आवाज़ अच्छा रहेगा इसके लिए। जिस चीज़ के लिए कस्टमर इतनी दूर से, चाहे वो सिर्फ ये पूना से ही नहीं, हैदराबाद, बेंगलोर, ऑल ओवर इंडिया से डिलीवर भी होता है हमारा प्रोडक्ट। और जो क्वालिटी कस्टमर जिस चीज़ को देख कर आते हैं, ना ही हमको देख कर नहीं, जो क्वालिटी होता है 100 नेचुरल % क्वालिटी जो होता है, वो चीज़ के लिए कस्टमर हमारे पास आए थे। 3-वे स्पीकर हम डोर में, ओरिजिनल स्पीकर, ये स्पीकर की आप कीमत जानते हो कि कस्टमर जो बोलते हैं कि मुझे मर्सिडीज़ जैसी या फिर BMW जैसी क्वालिटी चाहिए,
तो वो भी हमारे पास रिप्लेस होता है MJV के पास। जो हमारा 3-वे स्पीकर विद ट्विटर क्रॉसओवर के साथ में, क्रॉसओवर भी कस्टमर के कस्टमाइज़ के हिसाब से बनाया जाएगा। आप भी आगे देख सकते हो हमारे वीडियोस में कि किस तरीके से हमने क्वालिटी को चेंजेस किया और क्रॉसओवर को लेके आए। ट्विटर ओरिजिनल मर्सिडीज़ का ट्विटर इसमें इंस्टॉल था। कस्टमर ने बोला कि इस ट्विटर का शार्पनेस मुझे बहुत ओवर लग रहा है फ्रंट एंड बैक बोथ साइड में, तो ट्विटर ओरिजिनल रखकर ही हम क्रॉसओवर इसको कस्टमाइज इस तरीके से कर रहे हैं। मिड हाइज हमारे स्पीकर में आ जाता है। ट्विटर में इंस्ट्रूमेंटल सिर्फ बैकग्राउंड म्यूजिक दे रहे क्योंकि सेंटर स्पीकर से वॉइस हमें मिल रहा है जो मिड की आवाज़। राइट लेफ्ट से पिलर में इंस्ट्रूमेंटल साउंड अगर मिल जाता है और नीचे से मिड बेस और जो ट्विटर का आवाज़ है जो शार्पनेस है वो मिल जाएगा, तो 100% कस्टमर को जो थिएटर फील क्वालिटी है वो 1, 2 एंड 3 कॉन्सेप्ट में उनको 100% मिल जाता है। सबसे मेन मोटिव मैंने सेटअप का तो आपको बता दिया, सेटअप कैसे हो रहा है। फर्स्ट चीज़ ये बताना था कि चाहे वो मर्सिडीज़ गाड़ी हो या सुजुकी स्विफ्ट हो या कोई भी कार हो ब्रांड की, सबसे फर्स्ट अगर सही तरीका अगर काम करने का होगा तो वो है हमारा OFC मटेरियल वायरिंग जो हमने इसमें इंस्टॉल किया। वायरिंग के बारे में डिटेल में इतना बताता हूँ कि जब आप काम स्टार्ट करते हो गाड़ी का, पहले तो हमारा जो वोल्टेज है कस्टमर को बताने का भी, फ्यूज़ का भी, चाहे वो मीटर लगाते हैं हम, कस्टमर को बोलने का यही मोटिव रहता है कि आपको 100% वोल्टेज चेक करना है कि कितना आपको एम्पलीफायर पे मिल रहा है, ना कि वोल्टेज ड्रॉप होने का। ये गाड़ी में अगर वोल्टेज ड्रॉप होगा तो साउंड में तो फेस करना पड़ेगा, फ्यूचर में भी कस्टमर को फेस करना पड़ेगा अगर वोल्टेज ड्रॉपिंग का प्रॉब्लम हुआ तो। फर्स्टली हमारा OFC मटेरियल वायरिंग के साथ हम पहले वायरिंग सही तरीके से पूरा स्पीकर वायर, सबवूफर वायर, चाहे वो बैटरी वायर हो, क्लिपिंग के साथ में हम इंस्टॉल कर रहे हैं। फ्रंट का कॉन्सेप्ट कंप्लीट करते हुए हमने एक एक चीज़ को कंप्लीट करते हुए सबवूफर पर पहुंचे हैं। कस्टमर का ऑलरेडी JBL का सबवूफर इसमें था, तो हमने बोला कि जब आप 5 चैनल इंस्टॉल कर रहे हैं हम एम्पलीफायर, तो उसमें आपको मोनो का फील आ जाएगा और डबल वूफर भी आप कर सकते हो, मोनो का ऑप्शन आपको मिल जाता है। तो सब वूफर के मोनो में क्योंकि बेस कंट्रोल का ऑप्शन भी कस्टमर को चाहिए था कि बेस कम ज़्यादा करना है, जैसा उनको कंट्रोल करना है वो कर सकते हैं। ओरिजिनल में वो ऑप्शन नहीं मिल रहा था कस्टमर को, जो उनको बेस का मोटिव करना था फैमिली बैठने के बाद। ओरिजिनल इसमें एम्पलीफायर JBL का ऑलरेडी मोनो इसमें इंस्टॉल था, इसको हमने कैंसिल किया, सब वूफर को सिर्फ कन्वर्ट किया हमारे मोनो एम्पलीफायर में, जो एक मोनो पर 4 स्पीकर ट्विटर एंड सब वूफर सिंगल सब वूफर रन हो रहा है। सेंटर स्पीकर के लिए हम लोग एम्पलीफायर एक अलग स्मॉल एम्पलीफायर इंस्टॉल कर रहे हैं जो कि सिर्फ सेंटर के लिए मोटिव होगा। पूरे इंडिया में एक ऐसा हमारा प्लेटफॉर्म है MJV ऑडियो, जो आप हर तरीके से कस्टमाइज़ करवाना चाहो, जिस तरीके से आप चाहे वो कस्टमाइज़ हो जाता है, चाहे वो साउंड के रिलेटेड हो, होम थिएटर के रिलेटेड हो, गाड़ी में ओरिजिनल स्पीकर हो, ओरिजिनल क्वालिटी को आपको चेंज करवाना हो, क्योंकि कंटिन्यूसली MJV न्यू लॉन्चिंग प्रोडक्ट लॉन्च करता ही रहता है जो आप इंडिया में देखे ना होगे, इंडियाज़ फर्स्ट प्रोडक्ट। तो ऐसे ही सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को MJV ऑडियो। स्टे ट्यून्ड।